अमेज़न रेन फॉरेस्ट दिखने में जितना सुंदर है उससे कई गुना ज़्यादा खतरनाक भी है, क्योंकि इस जंगल में ऐसे ऐसे जानवर रहते हैं जिनके बारे में सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस जंगल का एरिया 6.7 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर है, जो सच में बहुत ज़्यादा है, जिसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इसके अंदर हमारे इंडिया जैसे 2 देश फिट हो जाएंगे। इस जंगल के अंदर 40,000 से ज़्यादा पेड़ों की प्रजातियां हैं, 1300 से ज़्यादा पक्षियों की प्रजातियां हैं और 3000 प्रकार की मछलियों के साथ साथ 25 लाख अलग अलग प्रकार के इंसेक्ट्स रहते हैं। इस जंगल के मेंढकों को छूने की गलती मत करना, क्योंकि ये इतने जहरीले होते हैं कि इन्हें छूने से ही आपकी मौत हो सकती है। इस जंगल में इतने बड़े और घने पेड़ हैं कि जब भी बारिश होती है तो पानी को जमीन तक पहुंचने में कई मिनट लग जाते हैं, लेकिन आपको 1 सेकंड नहीं लगेगा सब्सक्राइब करने में।